मेरा बचपन मुझे कर्जदार कर गया। हजारों लम्हे जो थे मुस्कुराहटों भरे, उनसे दामन भर गया। शरारतें की थी जो मैंने अनोखी, उन्होंने जीवन में हमेशा मेरे चेहरे पर है ना भूलने वाली मुस्कान झोंकी। उन लम्हों में ली गई नींद कभी माँ बाप की गोद में और कभी बड़े बुजुर्गों के आंचल में ले जाती थी मुझे मेरे मीठे सपनों के करीब। हर रंग मन पसंद था और हर गम का दरवाजा बंद था। मिट्टी से खेलते थे, एक दूसरे को लूडो में चीटिंग करने के लिए अच्छे से घेरते थे। तब समझ न थी कौन अपना कौन पराया था। जो क्रिकेट में बैटिंग पहले करने दे उसके साथ अब दोस्ती को बड़ा ही सह रहा था। तब कश्ती बारिशों में कागजों वाली भी नहीं डूबती थी। हक नहीं था जिंदगी को, तभी तो कभी भी हमसे नहीं रूठती थी। सपने हल्के फुल्के से थे, शक्तिमान मुझे आके हवा में बचा ले, ऐसी ऐसी चीजें सोच के हम बड़ा ही फूलते थे। तारे आसमान में हमारे रिश्तेदार थे। तब सिलेबस पूरा करने के ना सिर पे कोई पहाड़ थे। गिरी हुई सोच सिर्फ वो थी जिसमें अपनी चॉकलेट शेयर करने की तमीज ना थी। भाग कर जाना और झूले पर बैठ जाना ही मेरी काबिलियत थी। और बेस्ट फ्रेंड को कोई कुछ कह दे फिर उसमें उसकी ना कोई खैरियत थी। तब लगता था भाई बहनी सबसे बड़े दुश्मन हैं और उनकी वाट लगाना ही जिंदगी का इकलौता मिशन है। माँ की चप्पल का अलग ही रूप था, उसका गुस्सा लगता था तब भगवान का कोई प्रकोप था। तब पिताश्री जब हल्का सा भी घूरते थे ऐसा लगता था धरती फट जाए और मैं उसमें समा जाऊं, और वही उस लम्हे के असली दस्तूर थे। मोहब्बत थी तो सिर्फ खाने से, कार्टून्स के तो हम असली दीवाने थे। सुबह उठना ही सबसे बड़ी मुसीबत थी। स्कूल की बस किसी तरह मिस हो जाए यही सबसे बड़ी अचीवमेंट थी। रिसेस से पहले ही भूख लग जाती थी और टिफिन में से मैगी अक्सर खुद ब खुद गायब हो जाती थी। क्या अजब जमाने थे वो पेरेंट्स टीचर मीटिंग के। सोचते थे उस दिन किसी नकली माँ बाप का बंदोबस्त ही कर लें कहीं से। स्कूल ना जाने के लिए बाप रे क्या बहाने बनाते थे। और कुछ तो मेरे जैसे सोचते थे कि चल छोड़, अगले जन्म में नर्सरी से वापस पढ़ने के साले वहीं स्यापे हैं। मंदिर में भी बस प्रसाद लेने जाते थे। भगवान जी को देख के हम बस मन ही मन मुस्कुराते थे। तब तो भक्ति भी अलग थी और मांगने के लिए कोई बड़ी चीज भी ना थी। क्या दिल खोल के तब खाते थे। मोटे पतले छोटे होने के फिक्र ना हमें सताते थे। तब अपनी धुन में रहते थे, शाम से रात तक घर घर खेला करते थे। इतने मासूम थे कि खेल में बिना सिर पैर वाले अपने ही नए कानून थे। सिर फिरे से खेल खेलते थे। चोर पुलिस में चोर बनने के तब ज्यादा मायने थे। और कुछ रोब के पल तो हम खुद ही टीचर बन के बिताते थे। क्या मस्त दिन होता था जब खुद ही गंदा होमवर्क करके काल्पनिक बच्चों को पीट जाते थे। कहते थे तुझे लिखना नहीं आता, पढ़ना नहीं आता, जिंदगी में कुछ करना नहीं आता। फिर कभी कभी खुद के गुड्डे गुड़ियों को दिल खोल के सजाया करते थे। अपनी सोच में कभी कभी स्पाइडरमैन सुपरमैन बन के दुनिया की रक्षा भी किया करते थे। हाथ पकड़ के घर के बड़ों का मेला देखने जाते थे। रंग बिरंगे प्यारे गुब्बारे लेके तो पक्का ही आते थे। मेले के तो गजब नजारे थे। वहां पहुंचकर अक्सर फूलते हमारे खुशी और एक्साइटमेंट वाले गुब्बारे थे। झूलों के ऊपर बैठ के नीचे वालों को बड़ी जोर शोर से हाथ हिलाते थे। कुछ तो हम जैसे उन्हीं झूलों की ऊंचाई पर बैठकर आसमान को छूना चाहते थे। इंतजार रहता था उस परी का जो टूटा दांत ले जाए और सोने वाला रख जाए। तब माँ लाख बार समझाती थी, टूटे हुए दांत की जगह जुबान ना लगाने के लिए मनाती थी। कहती थी दांत टेढ़े मेढ़े आएंगे, तुम्हारी सूरत को भूत जैसा बनाएंगे। तब और हंसी आती थी, उल्टा भूत बनने की दिलचस्पी जगाती थी। दादी माँ हमारी भूत वाली कहानी सुनाती थी। माँ कसम सुनते सुनते सुसु ही निकल जाती थी। फिर बड़ी बहन को जगाते थे, उसको भूत से डरने लगने वाला दुखड़ा सुनाते थे और लिपट के बाद में उसी के साथ सो जाते थे। त्योहारों के खूब मायने थे, चाहे तब हम नहीं सियाने थे।
गुल्लक भरने के सबसे बेस्ट वही बहाने थे। सब त्योहार तब महसूस होते थे। दिल से हम हर छोटे काम में खुलकर शामिल होते थे। काश समझ होती तब, पेंसिल क्यों बेस्ट थी तब, क्यों इरेजर थी तब हमारी गलतियां मिटाने को। बड़े होते ही पेन ने बर्बाद कर दी जिंदगी, क्योंकि अब कोई जरिया नहीं चीजें भूलने, मिटाने और छिपाने को। क्योंकि अब कोई जरिया नहीं चीजें भूलने, मिटाने और छिपाने को। अब भी याद है कैसे भूलूं, अब भी याद है मैं कैसे भूलूं। माँ मेरी झापड़ जोर से लगाती थी। हंसी की बात तो ये है, उस झापड़ पे रोने के लिए जोर से एक और कान के नीचे दे जाती थी। तब चाहे बात बात पे रो भी लेते थे और मिनटों में चुप भी हो लेते थे। देखो तो जरा खुद को, दिल हल्का करने के लिए रात का इंतजार करते हैं और सिरहाने गीले करते हैं। स्कूल न जाना पड़े उसके लिए तो हर रोज नए से नए बहाने बनाते थे। मेरे जैसे तो भगवान को छुट्टी के लिए प्रसाद भी चढ़ाने जाते थे। पेट दर्द, सिर दर्द और होशियार लोग तो बुखार भी ले आते थे। बस स्कूल से छुट्टी हो जाए उसके लिए कयामत वाला जोर लगाते थे। अलबेले थे हम, बस स्कूल का ही था गम। होमवर्क के लिए भाई बहन को पटाने का रिवाज था। रिश्वत देने का वही से तो शुरू हुआ मिजाज था। चॉकलेट, आइसक्रीम के तो भाव ही बड़े थे यार, और भाई बहन तो सब लूटने के लिए रहते थे तैयार। छोटी छोटी बातें तो अब बन चुकी हैं बड़ी बड़ी यादें। बड़े जोश से पेड़ पर चढ़ना, चप्पल होते हुए नंगे पांव चलना। सूरज चांद बने थे हमारे प्यारे न्यारे मामा। अपने ही खिलौने से खेल के, अपने ही खिलौनों से खेल के हमने सीखा था बातें बनाना। कुत्ता, बंदर, सब खतरनाक गालियां थी। जो एक बार वो बोल दे उसको तमीज सिखाने वाली कई कहानियां थी। संडे की छुट्टी पर हमें बड़ा अभिमान था। टीचर की तरफ से मिला हुआ स्टार, गुड, एक्सीलेंट हमारा असली सम्मान था। दूध से साली नफरत सी थी। हमारी माँ को इस बात की खबर भी थी, फिर भी वो भर के गिलास लाती थी। नाक बंद करवा के पूरा गिलास खत्म करवाती थी। गुस्सा तो तब नाक पे बैठा रहता था। घर वाला कोई बात ना माने उससे असली वैर शुरू हो जाता था। घर छोड़ के जाने की जबरदस्त धमकी थी। ऐसा लगता था इससे हमारे घर वाले की रूह कपती थी। पापा कहते थे चलो करो सामान पैक और निकलो। मन सोचता था हमारा, अरे ये तो बस ऐसे ही ड्रामा था, कोई तो हमारे जाल में फिसलो। ये सारी दुनिया है कहती। बचपन की वो यादें आज भी आंखों से आंसू मन के बहती। मानते हैं मूर्ख थे हम, बड़े होने की बड़ी थी जल्दी। यही सोच थी सबसे बड़ी गलती। क्या कर लिया बड़े होके, क्या पा लिया स्कूल वाली जिंदगी को खोके। सच में बचपन के वो दिन सुहाने थे, जब छोटी छोटी बातों पर हम अपने ही गाते गाने थे। वो लम्हे अब भी मेरी मुस्कुराहट के सबसे हसीन बहाने हैं, और दिल जानता है अब वो दिन कभी लौट के नहीं आने। अब वो दिन कभी लौट के नहीं आने, कभी लौट के नहीं आने।